आज तुम्हारे भाई ने चलाया इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर। तो भाई आज हमारी लेट छुट्टी हुई थी स्कूल से। घर पे आते भाई तुम्हारे भाई ने बना ली मैगी। मैगी खा ली और साथ में खाई दो गाड़ मम्मी जी की। स्कूटी लेके चल पड़े थे तो यहाँ तो हमें काम मिला होता है गेट करना था ठीक। तो आज को तुमने चलाया पहली बार ट्रैक्टर, पहली बार ही फंसा दिया है। तो आगे से भाई ट्रैक्टर लौट जाता था, पीछे भैया को खड़ा कर लिया है, यहाँ ला के फंस गया है, लेकिन भाई ट्रैक्टर को हमने निकाल दिया है। तो तुम्हारा भाई काम पीछे हटने वाला था तो हमने भी ले ली भाई ट्रैक्टर की टेस्ट ड्राइव। 4x4 नहीं है भाई, ये 4x2 ट्रैक्टर है। तो बाहर लाके हमने इसको साइड में खड़ा कर दिया कि इसके ऊपर बाइक खड़ा हो जाए, काम स्टार्ट हो जाए। तो भाई हमारा काम स्टार्ट हो गया है। काम करते करते भाई सांझ हो गई है और ट्रैक्टर की हमने लाइट चसा ली है। काम लगभग कंप्लीट हो गया है, एकदम से हो गई है धुंध।